दोस्तों, इस दुनिया में कई तरह के रंग बिरंगी बड़े छोटे चिड़ियों की प्रजाति पाए जाते हैं, जिनमें से एक है इजिप्शियन प्लवर। यह एक छोटी चिद्दियों की प्रजाति है जिन्हें खतरनाक मगरमच्छ का दोस्त भी माना जाता है। लेकिन ऐसा क्यों, चलिए जानते हैं दोस्तों। मगरमच्छ जब भी मांस खाता है तो मांस का कुछ टुकड़ा इनके दांतों में फंस जाते हैं। इन्हीं टुकड़ों को अपने दांतों से निकलवाने के लिए मगरमच्छ नदी के किनारे जाकर अपनी मजबूत जबड़ों को खोल देता है और यह चिद्दियां मगरमच्छ के खुले मुंह के अंदर जाकर उनके दांतों में फंसे मांस को निकालकर खाती है, जिससे इन चिड़ियों को पेट भर खाना मिल जाता है और मगरमच्छ भी इन्हें कुछ नहीं करते, क्योंकि उनकी भी दांतों की सफाई हो जाती है। इसलिए इजिप्शियन प्लोवर चिड़ियों को खतरनाक मगरमच्छ का दोस्त माना जाता है।